हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को ये बताने वाला हूं कि दोस्तों जब भी आप इंस्टाग्राम पे किसी भी रील्स वीडियो को डाउनलोड करने के लिए जा रहे हो तो दोस्तों उस रील्स वीडियो पे आवाज़ नहीं आ रहा है, उस रील्स वीडियो पे कोई भी सॉन्ग म्यूज़िक सुनाई नहीं दे रहा है। उस रील्स वीडियो को तो सही से आप अपने गैलरी में डाउनलोड कर लेते हो, लेकिन उस रील्स वीडियो पर जो सॉन्ग म्यूज़िक होता है, जो उसका सॉन्ग होता है, वो वहाँ पर सुनाई नहीं दे रहा, उनका कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा है। तो दोस्तों इंस्टाग्राम पे इसी प्रॉब्लम को लेकर आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो और यूट्यूब पर आप काफ़ी सारे सर्च करके वीडियो को देखे हो, लेकिन ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है। तो ये मैंने आपको बताऊंगा 100% मैं आपको गारंटी के साथ आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों मैंने भी इंस्टाग्राम से एक रील्स वीडियो को डाउनलोड किया हूँ, लेकिन इस रील्स वीडियो पर कोई भी सॉन्ग म्यूज़िक सुनाई नहीं दे रहा। अभी मेरा फ़ोन का जो वॉल्यूम है ये पूरा सारा फुल है, देख सकते हैं ये सारा का सारा फुल है, लेकिन इस रील्स वीडियो में कोई भी आवाज़ सॉन्ग सुनाई नहीं दे रहा है। सेम प्रॉब्लम, इसी तरीके का प्रॉब्लम आपके साथ भी हो रहा है, इसी तरीके का प्रॉब्लम मेरे साथ भी हुआ है। तो मैं लाइव इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाऊंगा। आप इस इंस्टाग्राम से किसी भी रील्स वीडियो को सॉन्ग म्यूज़िक के साथ आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में जानते हैं। उनसे पहले अगर आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ मेरे भाई वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में दिए गए इस बेल आइकन को ऑल के ऊपर प्रेस कीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं इंस्टाग्राम से किसी भी रील्स वीडियो को सॉन्ग म्यूज़िक के साथ डाउनलोड करना, तो आप कैसे कर सकते हैं। और रील्स वीडियो को डाउनलोड करने के लिए जा रहे हो तो वहाँ पर कोई भी सॉन्ग म्यूज़िक सुनाई नहीं दे रहा है ना, यही प्रॉब्लम आ रही है आपके साथ। तो दोस्तों उनके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेना है। ओके, ओपन करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब आप सभी को क्या करना है दोस्तों, यहाँ आपको रील्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अभी दोस्तों मैं इसका वॉल्यूम जो है उसे पूरा कम कर लेता हूँ, है ना। इस तरीके से मैं थोड़ा सा देख सकते हैं ये रील्स वीडियो है ना। यही रील्स वीडियो को अगर मैं अपने गैलरी में डाउनलोड करना चाहता हूँ, वो भी सॉन्ग म्यूज़िक के साथ, तो कैसे करना है ये जानिए। तो दोस्तों उनके लिए यहाँ पर आप सभी को एक शेयर के बटन दिख रहा होगा, उनके ऊपर आप सभी को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब आप सभी को क्या करना है दोस्तों, यहाँ आपको साइड कोने में दिख रहा होगा दोस्तों ऐड टू स्टोरी, तो आप सभी को ऐड टू स्टोरी के ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, क्लिक करने के बाद इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। दोस्तों अभी आप लोगों को दिख रहा होगा कि हमारा ये इंस्टाग्राम पे ये जो रील्स वीडियो है ये डाउनलोड होने के लिए आ चुका है। अभी आप लोगों को दिख रहा होगा दोस्तों इस रील्स वीडियो पे कोई भी सॉन्ग म्यूजिक सुनाई नहीं दे रहा होगा। क्यों? क्योंकि आपके साथ यही छोटी सी प्रॉब्लम होती है। इसी प्रॉब्लम को लेकर आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हो और आप इंस्टाग्राम से किसी भी रील्स वीडियो को सॉन्ग म्यूजिक के साथ डाउनलोड नहीं कर पाते हो। तो दोस्तों प्रॉब्लम यही है कि दोस्तों ये रील्स वीडियो को लाने के बाद अगर यहाँ पर इस जो साउंड के ऑप्शन है, साउंड के ऑप्शन ये म्यूट होगा ना, इस तरीके से अगर अनम्यूट है तो ऑन कर लीजिए। अगर ये इस तरीके से म्यूट होगा, म्यूट करने के बाद आप इसे डाउनलोड कीजिएगा तो आपके गैलरी में तो डाउनलोड हो जाएगा, लेकिन वहाँ पर कोई भी सॉन्ग म्यूज़िक सुनाई नहीं देगा। तो दोस्तों अगर आप चाहते हैं इंस्टाग्राम पे किसी भी रील्स वीडियो को सॉन्ग म्यूज़िक के साथ डाउनलोड करना, तो आपको इस छोटी सी ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको ये सॉन्ग जो म्यूट है इसे अनम्यूट करके साइड कोने में थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करके सेव के ऊपर क्लिक कीजिएगा। तो ऑलरेडी दोस्तों आपका जो इंस्टाग्राम पे जो रील्स वीडियो है ये सॉन्ग म्यूज़िक के साथ ये डाउनलोड हो जाता है। 100% ये आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। दोस्तों इस प्रॉब्लम को लेकर आपको यूट्यूब पर काफ़ी सारे वीडियोस दिख जाएंगे, लेकिन आपको इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि आप इंस्टाग्राम से किसी भी रील्स वीडियो को आप सॉन्ग म्यूज़िक के साथ कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों अभी मैं आप सभी को दोबारा दिखा देता हूँ हमारा जो रील्स वीडियो अभी मैं सॉन्ग म्यूज़िक के साथ डाउनलोड किया हूँ। तो अभी मैंने आप सभी को लाइव प्रूफ दिखा दिया हूँ कि दोस्तों मैंने इस इंस्टाग्राम से इस रील्स वीडियो को सॉन्ग म्यूज़िक के साथ मैंने अपने गैलरी में डाउनलोड कर लिया हूँ। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे भाई वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।